Dear students, the topic of this lecture is metal carbonyls. So this metal carbonyl is actually an organometallic compound, and this organometallic compound is made up of transition metal plus carbonyl. So transition metal is the metallic part and carbonyl is the ligand part, and carbonyl is CO. So metal in metal carbonyl there are two main moieties. One is metal and another is metal carbonyl. So this is a kind of organometallic compound. ये एक तरीके का organometallic compound है जिसमें metal binded होगा carbonyl के carbon से. So ये उसकी जो organometallic compound है उसकी जो condition है उसको पूरी करता है, और metal is directly bonded to carbon in metal carbonyls. So there are some conditions for formation of metal carbonyls. So the conditions are, the metal should be at its lowest oxidation state. जब carbonyl का formation करेगा जो metal, वो अपनी lowest oxidation state में होगा. Generally zero oxidation state में exist करते हैं जो organometallic carbonyls बनाते हैं, और कभी कभी sometimes they have low positive or low negative oxidation states. So they stabilize the lower oxidation state of the metal. So lower oxidation state is the uncommon oxidation state. So uncommon oxidation state means the oxidation state, one oxidation state is stable, but sometimes some oxidation states which are not stable, जो stable नहीं होती हैं जो oxidation states, जिस state में कोई भी metal complex नहीं बनाता है उन स्टेट्स को क्या कहते हैं, उनको कहते हैं हम अनकॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट, जो बहुत ज़्यादा नहीं दिखती हैं. लेकिन कहाँ पर दिख रही हैं, जहाँ पर मेटल के साथ कौन जुड़ा हुआ है, कार्बोनिल. कार्बोनिल एक स्पेशल तरीके का लिगेंड है. उसकी स्पेशलिटी है, आपने ये इसका जो मॉलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम है ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है. सो दिस इज द मॉलिकुलर ऑर्बिटल एनर्जी लेवल डायग्राम ऑफ कार्बोनिल. You can take a screenshot of this metal carbonyl molecular orbital energy level diagram. So I think you have taken the screenshot. Now I will explain why the oxidation state of metal should be lowest. क्यों metal को lowest oxidation state में exist करना चाहिए? तो अब आप recall करिए molecular orbital diagram को, तो आप ये पाएंगे कि यहाँ पर ये जो नीचे मैंने एनर्जी रखी है वो किसकी रखी है, ऑक्सीजन के ऑर्बिटल्स की. ऑक्सीजन और कार्बन में इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन ज़्यादा है, ऑक्सीजन. तो इसलिए ऑक्सीजन के जो ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी कार्बन के ऑर्बिटल की एनर्जी से कम होगी. नंबर वन बात, ये ऊपर है इसकी एनर्जी कार्बन के ऑर्बिटल की, इसकी एनर्जी नीचे है. व्हेन 2s एंड 2s ऑर्बिटल्स व्हेन दे लीनियरली कंबाइन दे फॉर्म टू मॉलिक्युलर ऑर्बिटल्स. One will be bonding molecular orbital and other will be anti-bonding molecular orbital. So because it has two electrons, it has also two electrons. Oxygen has six electrons and it has means I have not written the 1s orbital. मैंने 1s orbital नहीं लिखा है. तो 2s orbital से अगर देखें तो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन है. तो चार में से दो इलेक्ट्रॉन 2s में है कार्बन के, और टू इलेक्ट्रॉन्स हैं 2s ऑक्सीजन के. तो जब ये फिलिंग होगी इलेक्ट्रॉन्स की तो ये चार इलेक्ट्रॉन्स दो बॉन्डिंग में और दो एंटी बॉन्डिंग में फिल होंगे. अब इसके बाद एनर्जी अगर हम देखें तो अगेन हम देखेंगे कि ये जो ऑक्सीजन है इसके पी ऑर्बिटल की एनर्जी हमने लिखी है कार्बन के पी ऑर्बिटल की एनर्जी से नीचे, इनकी एनर्जी कम होगी. ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो किसकी ओर ज़्यादा होंगे, न्यूक्लियस की ओर ज़्यादा होंगे, इसलिए उनकी एनर्जी कहाँ होगी, कम होगी. तो अब देखिए यहां पर ऑक्सीजन के पास पी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार. यहां कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो. तो इसलिए टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जिनको फिल होना है, देखिए तीन पी ऑर्बिटल कार्बन के और तीन पी ऑर्बिटल ऑक्सीजन के, दे विल लीनियरली कंबाइन. ये एल, ये लीनियरली कंबाइन होंगे, और लीनियरली कंबाइन इसको कहते हैं LCAO, लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल. सो दिस इज एटॉमिक ऑर्बिटल ऑफ
oxygen, and these are atomic orbitals of carbon. So when these orbitals, they linearly combine six orbitals, then they will form six new orbitals. They are molecular orbitals, and these two are pi bonded bonding molecular orbital. This is sigma bonded molecular orbital. These are the three, and three are these are antibonding molecular orbitals. So ye jo six electrons hain ye kahan fill ho jayenge, 1 2 3 4 5 6. To ye six ke jahan kahan fill ho jayenge, ye six ke six fill ho jayenge bonding molecular orbitals mein. Ab jo speciality hai is ligand ki wo kya hai, dekhiye iska jo antibonding molecular orbital hai ye kya hai, empty, isme koi electron nahi hai. ये कैसा है एंटी बॉन्डिंग, कैसा है पाई, इसका नाम है पाई एंटी बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल. तो इस कार्बोनिल की स्पेशलिटी है कि इस कार्बोनिल के पास एम्प्टी एंटी बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल होते हैं, ये आपको याद रखना है. तो इसके पास क्योंकि खाली ऑर्बिटल है, तो इन खाली ऑर्बिटल की वजह से इट इज ऑल्सो नोन एज पाई एक्सेप्टर लिगेंड. लिगेंड की तीन कैटेगरी होती हैं. एक लिगेंड होते हैं जो लिगेंड्स हैं उनकी टेंडेंसी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की. तो जिनकी टेंडेंसी केवल इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की होती है, दे आर नोन एज सिग्मा डोनर लिगेंड्स. कुछ ऐसे होते हैं जो पाई इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं, दे आर नोन एज पाई डोनर लिगेंड्स. और कुछ ऐसे लिगेंड हैं जो इलेक्ट्रॉन देते तो हैं, क्योंकि लिगेंड की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने की, और उसके अलावा वो इलेक्ट्रॉन ले भी सकते हैं, इसलिए उनका नाम क्या है, पाई एक्सेप्टर लिगेंड्स. पाई एक्सेप्टर लिगेंड्स क्यों है, क्योंकि इनके पास क्या है, एम्प्टी एम्प्टी एंटी बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल है. एंड ड्यू टू दिस एम्प्टी एंटी बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल, दे कैन एक्सेप्ट, कार्बोनिल कैन एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स इन दीज पाई एंटी बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल, इसलिए इनका नाम हमने क्या रख दिया, पाई एक्सेप्टर लिगेंड. तो ये इनकी एक बहुत बड़ी विशेषता है कार्बोनिल्स की, कि ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में सबसे ऊपर होते हैं, और इनका जो नेचर है वो है पाई एक्सेप्टर टेंडेंसी. तो दे कैन इजीली एक्सेप्ट पाई लिगेंड्स इन देयर एंटीबॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल, सो दे आर नोन एज पाई एक्सेप्टर लिगेंड. ओके, देन इफ यू सी दी बॉन्डिंग, अगर हम इनके बीच की बॉन्डिंग देखें, तो एक्चुअली होता क्या है, मेटल एंड कार्बोनिल. अब कार्बोनिल की टेंडेंसी होती है मेटल को इलेक्ट्रॉन देने की, क्योंकि एक लिगेंड है, इसलिए ये क्या करता है, मेटल को इलेक्ट्रॉन देता है. ये इलेक्ट्रॉन देगा तो इस मेटल पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाएगी. इसको हम कह रहे हैं ये लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट पे है, इस पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी पहले से ही है, और ये इलेक्ट्रॉन देगा तो ये इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी. अब मेटल क्या होते हैं, दे आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो वो क्या चाहेंगे, वो रहना चाहेंगे इलेक्ट्रोपॉजिटिव रहना चाहेंगे, बट इसके इलेक्ट्रॉन देने की वजह से इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो गई, बढ़ गई. तो अगर इसके पास ऐसा कुछ है, इतनी कोई फैसिलिटी है कि इससे कोई इलेक्ट्रॉन ले सके, तो ये आसानी से अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है. और इसके पास फैसिलिटी है, हमने देख लिया यहां पर फैसिलिटी है, यहां पर खाली जगह है एम्प्टी एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल. तो क्या होता है कि ये जो है इसको इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है. तो एक्चुअली हो क्या रहा है, अंदर ही अंदर क्या हो रहा है इस मेटल के अंदर, ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे रहा है, तो ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज. तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है तो जीरो, लेकिन इलेक्ट्रॉन देने की वजह से ये कुछ पॉजिटिव हो गया है. तो एक्चुअली ये अपनी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में स्टेबलाइज हो जाता है, बिकॉज एक ऐसे लिगेंड के साथ जुड़ा है जो इलेक्ट्रॉन ले सकता है, इसलिए लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट को ये इजीली स्टेबलाइज कर सकते हैं. कौन, कार्बोनिल्स. किसकी, ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स की, क्योंकि वो अपनी लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट से अगर इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो वो पॉजिटिव हो जाएंगे, और अगर वो पॉजिटिव हो जाएंगे तो वो अपनी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट में स्टेबलाइज हो सकता है, जो हमें दिख नहीं रहा है बट इसके अंदर हो रहा है. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ मेटल कार्बोनिल्स. सो मेटल कार्बोनिल्स कैन बी क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ
metal type and on the basis of mode of attachment of carbonyl. So metal carbonyls can be classified on the basis of metal type and on the basis of bonding mode. So first of all, we will discuss about the classification based on type of metal. So we can see that there are main two categories. One is mononuclear and other is polynuclear. Mononuclear means same types of metals are present in these kind of carbonyls. In mein ek tarike ki metal honge. Nickel, tetracarbonyl nickel, vanadium hai, iron hai, molybdenum hai, chromium hai. Only one type of metal is present. In case of polynuclear, again we can categorize this polynuclear carbonyl into homonuclear and heteronuclear. So homonuclear means ek se jyada element honge, lekin wo wahi honge. Jaise iron, iron. Do hai lekin iron ke atom hai. Teen hai lekin iron ke atom hai. Hai to polynuclear but homonuclear because these nuclei are same. And this is heteronuclear mixed type where the different types of positive moieties are present. So one metal, one H, one Mn, one CO. So these are heteronuclear, hetero, different types of metals are present in these metal carbonyls. Now on the basis of mode of attachment of carbonyls, we can classify these as terminal carbonyls and bridging carbonyls. So two type of carbonyls are there, terminal carbonyls. So their mode of attachment. So terminal carbonyls can be classified again into three types: mononuclear, dinuclear and polynuclear. So these are the mononuclear carbonyls jinmein ki ye aise carbonyls hain jinmein keval terminal carbonyls present hoti hain. Ye aise dinuclear compounds hain jinmein keval terminal carbonyls hoti hain. पॉलीन्यूक्लियर में अगर हम देखेंगे, अभी हम स्ट्रक्चर डिस्कस करेंगे, तो आप ये देखेंगे कि इनमें ब्रिज्ड भी होती हैं और इनमें टर्मिनल कार्बोनल्स भी प्रेजेंट होती हैं. और एक जो होती हैं जिसमें ब्रिजिंग जो मोड है वो दो तरीके का होता है मेन. एक होता है म्यू टू ब्रिजिंग और एक होती है म्यू थ्री ब्रिजिंग. सो म्यू टू ब्रिजिंग मीन्स द ब्रिजिंग ऑफ कार्बोनिल इन बिटवीन टू मेटल्स. सो सच काइंड ऑफ ब्रिजिंग इज नोन एज mu2 type. And if the bridging is present in between three metal centers, then it is known as, this is mu3 type. Three metal centers, they are bridging this carbonyl. So these two types of bridging can be present in the organometallic compounds. Then this is the whole classification. You can take a screenshot of this classification. This is the classification of carbonyls, and these carbonyls can be classified on the basis of metal and mode of attachment of carbonyls.